फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ खुद का आजमाया हुआ एक घरेलू नुस्खा शेयर कर रही हूँ जो कि सर्दी, खांसी, जुकाम सभी में बहुत फायदा करता है। जैसे सर्दी का मौसम है तो अक्सर किसी न किसी को घर में खांसी, जुकाम, कफ रहता ही है, तो उसमें ये बहुत फायदेमंद होता है। आप दिन में 1 से 2 बार इसे लें, बच्चे, बड़े सभी इसे ले सकते हैं। मार्केट में मिलने वाले जो भी कफ सिरप है, उनके बहुत से साइड इफेक्ट्स होते हैं और उनका टेस्ट भी अच्छा नहीं होता है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कुक ईट रिपीट। मैं रितु गुप्ता अपने चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आ रही हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर और कमेंट जरूर करें। चलिए देखते हैं आज की रेसिपी। इस कफ सिरप को बनाने के लिए मैंने यहाँ गैस पर एक पैन को गर्म करने के लिए रखा है और अब मैं उसमें डालूंगी 1 गिलास पानी। तो देखिए 1 गिलास लिया है मैंने पानी का भर के पूरा, और अब मैं इसे पैन में गर्म होने के लिए रख दूंगी। पानी गर्म कर लेंगे तब हम इसमें डालेंगे कुछ चीजें, जैसे लिए हैं 4-5 लौंग। लौंग काफी गर्म होती हैं और सर्दी जुकाम में बहुत फायदा करती हैं। गले की खराश इससे दूर होती है, जुकाम में भी ये बहुत ही फायदेमंद होती है। तो ये चारों लौंग अब हम इस पानी में डाल देंगे। अब इस लौंग के बाद अगली चीज हम डालेंगे इलायची। तो मैंने यहाँ पर 2 इलायची ली हैं, आप छोटी या बड़ी कोई भी इलायची ले सकते हैं। मेरे पास इस समय छोटी इलायची थी, जिन्हें मैंने हल्का सा हाथ से इस तरह प्रेस करके खोलकर डाल दिया है, और आप इसे क्रश करके भी डाल सकते हैं। खांसी, जुकाम में और बुखार में इलायची बहुत फायदा करती है। इसका जो रस होता है वो बहुत ही फायदेमंद होता है। फिर अगली चीज हमने ली है तुलसी के पत्ते। ये काफी अच्छे रहते हैं खांसी जुकाम में। इस काढ़े को बनाते हुए तुलसी जरूर डालें, इसका बहुत ही अच्छा फायदा है। जब भी बुखार होता है, कफ होता है, तो ये बहुत फायदा करती है। तो अगली चीज हम इसमें डालेंगे अजवाइन। अजवाइन बहुत गर्म होती है, इसीलिए हम इसमें अजवाइन का यूज करते हैं। जब भी खांसी होती है, गले में खराश होती है, तो अजवाइन से बहुत ही फायदा होता है। खराश इससे बहुत जल्दी दूर हो जाती है। तो इसमें हमने अजवाइन भी आधा चम्मच मिक्स की है। अब हमने ली है 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी गर्म होती है, जैसा कि आप सभी जानते हैं। सर्दी में अक्सर हल्दी वाला दूध पीते हैं। अगर जुकाम होता है, खांसी होती है, तो हल्दी वाला दूध फायदा करता है। तो इसीलिए हमने इसमें 1/4 टीस्पून हल्दी मिक्स की है। अब हमने लिए हैं काली मिर्च। ये 7 से 8 काली मिर्च के दाने लिए हैं, इन्हें हम क्रश करके इसमें डालेंगे। जो खांसी जुकाम में काली मिर्च भी बहुत ही अच्छी रहती है, कफ और खराश के लिए। अब इस काढ़े में हम डालेंगे अदरक। ये छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। आप इसे कूट भी सकते हैं। अदरक काफी गर्म होता है और सर्दियों में अदरक के बहुत से फायदे होते हैं। अक्सर हम अदरक की चाय पीते हैं, अदरक का दूध पीते हैं, तो हम इसीलिए पीते हैं क्योंकि गले को बहुत ही फायदा करता है। तो अब ये सभी चीजें हम एक बार मिक्स कर लेंगे, ताकि इनका जो रस है सभी पानी में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे गुड़। तो अब हम जब ये उबाल आ जाएगा तो इसमें छोटा सा टुकड़ा गुड़ का मैंने यहाँ पर डाला है, या 2 चम्मच गुड़ भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। हम इसमें चीनी का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि चीनी, गला जब खराब होता है तो चीनी फायदा नहीं करती बल्कि नुकसान करती है। तो इसीलिए अदरक गर्म होता है, उसका बहुत सारा फायदा होता है। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। जब ये सभी चीजें बहुत अच्छे से पक जाएंगी, पानी आधा रह जाएगा, सभी चीजों का रस बहुत अच्छे से उस पानी में मिक्स हो जाएगा, तब हम इसे छान लेंगे। ये बहुत ही गर्म है। सर्दी, जुकाम, खांसी सभी चीजों में इसके बहुत सारे फायदे हैं। अक्सर हम इसे रात में लें तो इसका ज्यादा फायदा होता है, और दिन में 2 से 3 बार वैसे आप इसे पी सकते हैं। और इसे जब भी आप यूज करें तो गर्म ही पिएं। तो यहाँ पर 10 मिनट के बाद आप देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, बिल्कुल एक ऐसे लग रहा है जैसे आयुर्वेदिक सिरप। इसे मैंने इतना पकाया है कि जो 1 गिलास पानी था वो आधा रह गया है। तो अब हम इसे छान लेंगे और इसे हम गरम गरम ही पिएंगे, बहुत ज्यादा गरम भी नहीं लेंगे। तो देखिए अब मैं इसे ग्लास में डाल रही हूँ और इस समय पर ये गरम है। अब हम इसमें लास्ट में एक चीज मिक्स करेंगे, वो है काला नमक।
काले नमक से इसका टेस्ट और भी अच्छा आ जाएगा। इसका टेस्ट अच्छा होता है, बच्चे और बड़े सभी से बड़े अच्छे से ले लेते हैं। जैसे मार्केट के कफ सिरप पीने में बच्चे आनाकानी करते हैं, तो इससे वो बहुत इजीली पी लेते हैं। तो हम इसमें काला नमक मिक्स किया है और अब देखिए आप इसे एक घर का बना हुआ कफ सिरप तैयार है। आप इसे सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार सभी में ले सकते हैं। इसका बहुत ज़्यादा फायदा है। खांसी और जुकाम में 5 मिनट के अंदर ही इससे बहुत जल्दी फायदा होता है। अगर आप इसे रात में लें सोते समय तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, और गर्म ही लें। और एक बात ध्यान रखें, जब भी आप इसे पिए तो आधा घंटे तक पानी नहीं पिए। तो अब ये जो हमने छाना था, इसका जो भी हमने इसके अंदर अदरक, तुलसी, काली मिर्च सब चीज़ें डाली थी वो सब हैं। और छानने के बाद हम इसे रीयूज़ भी कर सकते हैं। इसमें हम फिर से 1 गिलास पानी डालें और इसे पकाकर आधा कर लें, फिर इसे छानकर यूज़ कर लें। तो इस तरह से हम इसे 2 बार यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस घरेलू नुस्खे को एक बार ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि मेरी ये घरेलू नुस्खे की रेसिपी आपको कैसी लगी। आपने जब बनाया तो आपको कैसा लगा, इससे कितना फ़ायदा हुआ। मैं अक्सर ही इसे घर पर बनाती हूँ, इसीलिए आज मैंने ये रेसिपी आपके साथ शेयर की है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए फिर मिलेंगे नई और इजी रेसिपी के साथ।